हेलो बच्चों, आज हम देखेंगे 10 शरीर के अंगों के नाम। ये है आई। आई को हिंदी में आँख कहते हैं। आँखें हमें सुंदर दुनिया देखने में मदद करती है। ये है आँख। बच्चों, ये है नोज। नोज को हिंदी में नाक कहते हैं। नाक से हम सांस लेते हैं और खुशबू महसूस करते हैं। ये है नाक। ये है टीथ। टीथ को हिंदी में दांत कहते हैं। दांत खाना चबाने और मुस्कुराने में मदद करते हैं। ये है दांत। ये है टंग। टंग को हिंदी में जीभ कहते हैं। जीभ से हम स्वाद पहचानते और बात करते हैं। ये है जीभ। ये है माउथ। माउथ को हिंदी में मुंह कहते हैं। मुंह से हम खाना खाते और बोलते हैं। ये है मुंह। ये है ईयर। ईयर को हिंदी में कान कहते हैं। कान से हम आवाजें सुनते हैं। ये है कान। ये है नेक। नेक को हिंदी में गर्दन कहते हैं। गर्दन सर को सहारा देती है और घुमाने में मदद करती है। ये है गर्दन। ये है शोल्डर। शोल्डर को हिंदी में कांधा कहते हैं। कांधा बाहों को सपोर्ट देता है। ये है कंधा। ये है आम। आम को हिंदी में बाह कहते हैं। बाह से हम चीजें उठाते और पकड़ते हैं। ये है बाह। ये है एल्बो। एल्बो को हिंदी में कोहनी कहते हैं। कोहनी हाथ को मोड़ने में मदद करती है। ये है कोहनी। बच्चों, इसका पार्ट 2 भी जल्द आएगा। ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करना।